यदि आप गाड़ियों की सर्विस कराना चाहते हो, बिल्कुल डिट्टो खोला वाला पूरा क्लियर करके देंगे, मज़ा आ जाएगी। फुल कूलिंग के साथ देंगे आपको, देख लिए मज़ा आ जाएगी। i10 ग्रांड गाड़ी है जिसकी हम लोग सर्विस कर रहे हैं, फुल डिट्टो। अभी मैं दिखा ये देखिए, पूरी डिट्टो गाड़ी पड़ी हुई है जिसकी है मज़ेदार, पूरी सर्विस हो रही है। i10 ग्रांड है, i10 ग्रांड बेहतरीन सीज़न वाइज सर्विस होती रहती है पूरी। फुल वॉच करिए वीडियो, मज़ा आ जाए। और रेट संपर्क करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं।